आखिर कैसे एक शंख ने लड़की को करोड़पति बना दिया। दरअसल आज यह लड़की एक पुरानी गुफा में केकड़े ढूंढ रही होती है, लेकिन तभी अचानक से इस लड़की को पानी में पड़ा हुआ एक सफेद शंख दिखाई देता है। उसके बाद जैसे ही यह लड़की उस शंख को अपने हाथों में उठाती है तो उसके अंदर अजीब अजीब सी हलचल होने लग जाती है। फिर यह लड़की उस शंख के अंदर से देखने लग जाती है, लेकिन तभी उस शंख के अंदर से एक ऐसी चीज बाहर निकली जिसके बारे में तो किसी ने नहीं सोचा था। पर उसे देखने से पहले रुक जाओ बेटे, आज जो भी मेरा सच्चा भक्त मेरे लिए एक लाइक और सब्सक्राइब कर कमेंट में मेरे स्वामी श्री राम का नाम लिखेगा, आज मैं उसके सपने में आऊंगा। अगर यकीन नहीं होता तो करके देख लो। और आखिर में उस शंख के अंदर से ढेर सारे बेशकीमती